अगर एलर्जी हमारी सांस की नालियों के ऊपर असर करती है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो सूजन सांस की नालियों में सूजन पैदा कर देती है, जिसकी वजह से वो हमारी जो सांस का गुज़र है, वो प्रॉपर्ली नहीं होता है। इसको हम आम तौर पे मेडिकल लैंग्वेज में अस्थमा कहते हैं, जिसकी वजह से सांस की नालियों में तंगी आ जाती है और सीने में सीटियों की आवाज़ें आना शुरू हो जाती है। दूसरा जो मोस्ट कॉमन सबब होता है सांस की नालियों में तंगी जो आती है, वो हमारा जो सिगरेट स्मोकिंग है उसकी वजह से आती है।